हेलो एंड वेलकम गाइस। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे व्हाट्सएप नोटिफिकेशन के बारे में कि आप लोगों को कौन सी नोटिफिकेशन आनी चाहिए और कौन सी नहीं आनी चाहिए। तो इसके लिए आप लोगों ने व्हाट्सएप के सेटिंग पे जाना है। सबसे पहले आप लोगों ने व्हाट्सएप पे क्लिक करना है। इसके बाद आप लोगों ने व्हाट्सएप के सेटिंग पे आना है। सेटिंग पे आने के बाद नीचे नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है और आप लोगों को सारी सेटिंग समझ आ जाएगी। सबसे पहले वाली है टोन, जो आप लोगों को इनकमिंग और आउटगोइंग मैसेजेस के बारे में टोन आता है आपके मोबाइल पे, तो उसको आप यहाँ से ऑफ ऑन कर सकते हैं। इसके बाद रिमाइंडर्स है, जो मैसेजेस आप लोगों ने नहीं पढ़ी उसे रिमाइंड करने के लिए टोन आ जाती है, उसको आप लोग यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके बाद रिएक्शन नोटिफिकेशन। तो गाइज, अगर आप किसी को मैसेज भेजते हैं और वो मैसेज देखने के बाद वो आपके मैसेज पे कोई रिएक्ट करता है, कोई थंब रिएक्ट करता है या कोई लव्ड रिएक्शन देता है, तो आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो उसके लिए ये सेटिंग ऑन करनी है। इसके ऑन करने से आपके मैसेज पे जो रिएक्ट करेगा तो आपको नोटिफिकेशन खुद ब खुद आ जाएगी कि किसने आपके मैसेज को लाइक किया है या डिसलाइक किया है। इसके बाद नीचे रिएक्शन नोटिफिकेशन। अगर आप लोग कोई स्टेटस पे वीडियो डालते हैं या कोई पिक्चर डालते हैं, तो अगर कोई आपके स्टेटस को देख लेता है और उस पर रिएक्ट करता है या उसको लाइक करता है, तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। उसके लिए आप लोगों ने ये वाला सेटिंग ऑन करना है। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हमने नोटिफिकेशन के बारे में बात की कि आप लोगों को कौन सी नोटिफिकेशन आनी चाहिए और आपको कौन सी नोटिफिकेशन बंद करनी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।